नमस्कार स्वतंत्र उपस्थापना को स्वागत करुछि मो शक्ति। संबलपुर पुलिस रो बेआईन कप सिरप कारबार उपरे चढ़ाऊ एक बड़ धरणर चढ़ाऊ करिछि संबलपुर पुलिस 5100 बोतल बेआईन कप सिरप जबत करने सहित 20 जन को ए मामलें गिरफ करा जाइछि। कटकरू एक पिकअप भ्यान जोगे संबलपुर अणा जाउथिला ए सबु बेआईन कप सिरप। जबत कप सिरप रो मूल्य प्राय 10 लाख टंका हेबो। कटकरू बारंबार संबलपुर शहर बेआईन भावे कप सिरप चोरा चालान हेउथिला आउ ए सबु कप सिरप संबलपुर रो गली कंदी रे बिक्री हेउथिला। ए निशा खाई पथभ्रष्ट हेउथिले सहरर युवपीढ़ी। तेबे कटक को केउठारु आसुछि तार चेर पाउनी पुलिस। तेणु मास्टर माइंड को धरी मूल को जाई एहाकू बंद न कले एहाकू रोका जाई परिबो नाही बोली कहिसंती सहरवासी। सेपटे विशेषकर पश्चिमबंग और छत्तीसगढ़ प्रतिदिन आम राज्य को हजार हजार बोतल कप सिरप और कोरेक्स चालान हेउछि, किंतु मास्टर माइंड पाखरे पहुंची पारुना पुलिस। मास्टर माइंड को धरी पारुना पुलिस, जोथि पाई कि ये मामला बढ़ुछि अर्थात ये चोरा चालान बढ़ुछि। दिनक दिन कप सिरप चोरा चालान बढ़ुछि। विभिन्न जगार सहरर गली कंदी कप सिरप बिक्री होउछि। कटकरू संबलपुर को चालान हेउथिला एवं जितेबाला पुलिस चढ़ाऊ करथिला ए बड़ धरणर रेड रे जबत होइछि प्राय 10 लाख टंकार ऊर्ध्व हेबो ए कप सिरप, जहाँ अनुमानिक मूल्य प्राय 5100 बोतल कप सिरप जबत करा जाइछि। 20 जन को ए घटना रे गिरफ करा जाइछि। 20 जन को ए घटना रे गिरफ करा जाइछि एवं ए सबु कटकरू एक पिकअप भ्यान ने आस्तला से पिकअप भ्यान को मध्य पुलिस जबत करिछि। प्रतिक्रिया रहिछि एसपी बरेपल्ली पुलिस स्टेशन रे गोटे इंस्पेक्टर तांका टीम भलो काम करिसेंती। आगरो हमें नोटिस देथिलु कि फेस्टिवल सीजन रे कड़ाकड़ी हो से हिसाब रे हमें गोटे केस रजिस्टर हेछि। पाखापाखि हमें 20टा एक्यूज को अरेस्ट करिछु। से गोटे पिकअप और गोटे स्विफ्ट डिजायर हिसाब रे एस्कॉर्ट करके कटकरू से माने मालटा आनिथिले। ताकर एठा से लोकल छोटे छोटे डिस्ट्रीब्यूटर को से माने आइडेंटिफाई करिसेंती। ताको से आसिक मालटा समूह पाड़ा रे बिक्री करिवार ताकर प्लान थिला। से प्लान अनुसार अच्छी लोकेश प्रधान, महेंद्र किसान, प्रभात वही, अमोद कराली और मनीष सिंह 5टा लोक मैंने कटक जाइए। गोटे पिकअप नहीं जाते गोटे एस्कॉर्ट हिसाब से गोटे स्विफ्ट डिजायर गाड़ी भाड़ा को लेकिन जाइए। तो पाखापाखि 15 लाख टंकार से मार्केट वैल्यू अनुसार 5000 कप सिरप बोतल से आनी। और कटकरू जो तकर मोडस ऑपरेंडी कौन होची एपटर जो व्हीकल को लेकिन जाउछंती से पट से ड्राइवर को ओलाई देउछंती। तकर जार माल सप्लाई करूछंती से ड्राइवर आसिकी गाड़ी को नहीं जाऊँगी से माल लोड करके पुनः गाड़ी को छाड़ी दूसरी। 2-3टा और लोकेशन जो एब्सकॉन्डर अच्छे पुलिस नजर रखी खूब शीघ्र धरा जाए। बारंबार ए घटना सामना को आसुछि। बेआईन कप सिरप विभिन्न जगार बिक्री होउछि, धरा मध्य पड़ुछंती जो बेपारी माने, किंतु बंद हेउनी ए बेआईन कप सिरप चालान। बाहर राज्य ओडिशा को आसुछि। ओडिशार विभिन्न जिल्ला रे विभिन्न सहर रे बेआईन भाव रे गली कंदी रे बिक्री होउछि कप सिरप, जहाँ को खाई पथभ्रष्ट हेउछंती युवपीढ़ी एवं टेर पाउनी पुलिस जे कि मास्टर माइंड बा यार मूल कोठु आसुछि किए ए सबु को सप्लाई करछि तार टेर पाउनी पुलिस। अधिक आलोचना करबा हम सहित संबलपुर ब्यूरो हेड समीर सरंगी जोड़ी होइछंती। समीर, विपुल परिमाण ए कप सिरप जबत होइछि, प्राय 5100 बोतल कप सिरप जबत होइछि एवं बड़ कथा होइछि 20 जन एथिरे गिरफ होइछंती। यार मास्टर माइंड अर्थात ए कप सिरप कोठु आसुथिला, केबे ठारू एठारे ए कप सिरप कारबार हेउछि, ए संपर्क रे किछि सूचना मिलिछि? शक्ति आप देखु राज्य बाहर कप सिरप चोरा चालान करा जाउछि गोटे पटे छत्तीसगढ़ एवं अन्य पटे पश्चिमबंग। विशेषकर ए दुई राज्य आम राज्य को प्रतिदिन हजार हजार बोतल रप्तानी करा जाउछि एवं यार भितर आम देखुछु केतेबेले आम राज्य पश्चिमबंग को जाउछि तो केतेबेले पश्चिमबंग रु मध्य ओडिशा को आउछि। तेणु जो गोटे केन्द्र पलटिछि, हब पलटिछि कटक एवं विशेषकर कटक रु अन्य जो जिला मानक होछि जिला मानक चोरा चालान करा जाउछि एवं सेमानकर गोटे बड़ प्लान अछि जे प्रकृति से माने गोटे गाड़ी नहीं कि जीवे नाही। प्रथमे गोटे पिकअप भैन जीव एवं किछि दूर गला परे जेतेबेले अन्य एक जिला जीव पुणी गाड़ी को एक्सचेंज करा जाय थाए।
अर्थात पखापाखि 2-3 गाड़ी माध्यम आसे संबलपुर पहुंची तो पिकअप गाड़ी को वर्तमान समय जबत करी पुलिस एवं ये जो घटना वर्तमान समय केवल संबलपुर जिलार 20 जन को वर्तमान गिरफ करी किंतु कथा होची यार जहाँ आपण कहते मास्टर माइंड जेपर्यंत गिरफ न होईची एवं गोटे बड़ डील होची ओडिशा छत्तीसगढ़ एवं पश्चिमबंग भितर जे ए 3 राज्यर 3 जन किंगपिन अच्छा मास्टर माइंड अच्छा जो माने यहाकू आरंभ करथिले एवं एमानक अंडर पखापाखि शह पिला काम करुछंती एवं पिला मानकर काम हला जे कटक रु संबलपुर पहुंचाइबे एवं संबलपुर गली कंदी किभली भाव में पहुंचाइबे तार लक्ष्य थाए तेणु वर्तमान समय संबलपुर पुलिस रो निद हजि जाइछि कारण आपण देखंतु जदिओ वर्तमान समय 20 जन को गिरफ्त करिछि संबलपुर एपर्यंत संबलपुर प्रति गली कंदी करेक्स एवं ता सहित कफ सिरप मध्य उपलब्ध हो पारुछि किंतु कथा होछि जे जेतेबेले युवगोष्ठी वर्तमान समय निशाग्रस्त एवं विशेषकर करेक्स हो यहाँ को विशेषकर यूज करुछंती तेणु किभली भाव में कफ सिरप करेक्स को बंद करा से अंटा भिड़ी वर्तमान समय संबलपुर पुलिस सबुठ बड़ कथा मास्टर माइंड बा मूल कोठू आसुछि ताकू धरिबार आवश्यकता रही मास्टर माइंड को धरिले ही ए कफ सिरप चोरा कारबार बा जो रप्तानी होउछि कफ सिरप जो चोरा कारबार होउछि ता उपरे कोठना कोठी रोक लागि परिबो जेतेबेले मास्टर माइंड धरा पड़िबो निश्चित भाव में आप देखो एपर्यंत मास्टर माइंड रो कौन सी टेर पाइने संबलपुर पुलिस एवं कटक पुलिस सहित कंटाक्ट अच्छी किंतु कटक पुलिस कौन सी रिएक्शन नहीं जो भाव में आम देखी छत्तीसगढ़ रायपुर रे एक मैन्युफैक्चर कंपनी अच्छी जो कफ सिरप तैयारी हुए किंतु एपर्यंत पुलिस ना रायपुर गला ना पश्चिमबंग गला अर्थात पुलिस हाथ वर्तमान खाली बा का भाँ किसी राज्य लोक अटक करुच्ची गिरफ करुच्ची पुणी जेल से मैंने बाहरी निज काम करुँच तेणु शक्ति बड़ कथा जे आपण जहाँ कहते जेपर्यंत रूट को न जाइए मूल को न जाइए से पर्यंत करेक्स एवं कफ सिरप ये जो कारबार चली ए बिल्कुल ब्रेक लग जाई पारिबो नहीं तेणु वर्तमान समय जहाँ कहती प्रति गाँ गंडारे पहुँचला एवं निशा कारबार एते परिमाण रे व्यापी गलानी जे जेतेबेले क्राइम हो अपराध हो या उपरे विशेषकर पुलिस जेतेबेले फोकस करुच्ची मूल उत्स करेक्स टैबलेट सामने को आसुच्छी तेणु वर्तमान समय पुलिस एक बड़ चैलेंज एवं राज्य सरकार एक बड़ चैलेंज किभली भाव यह कंट्रोल करेंगे एवं जदि कंट्रोल न करती एवं जो ढंग से आप कहते 4-5टी गाड़ी मध्यम आसुच्छी एक्सचेंज करा जाई संबलपुर हो कि अन्य जिला मानक पहुँचुची एवं गतकाली जो भाव देखी संबलपुर सुवर्णपुर एवं बलांगीर यही जो अंचल मानक विशेषकर करेक्स कारबार कफ सिरप कारबार घरे घरे पहुँची जाऊँ तेणु किभली भाव यहाँ दमन करेंगे सरकार एवं राज्य पुलिस निज निज हजे देते जो गोष्ठी विशेषकर एमानकर गोटे बड़ राकेट काम कर वर्तमान समय एवं यही बड़ राकेट को जे पर्यंत न धरी से पर्यंत ए कौन ब्रेक लगी पारिबो नहीं एवं कफ सिरप जितेबाला घरे घरे पहुँचुची वर्तमान विशेषकर संबलपुर आम देखु आज आज पखापाखि 5000 बोतल वर्तमान समय जबत करिछि संबलपुर पुलिस तेणु शक्ति कथा होची जहाँ कहते संबलपुर पुलिस रूट को जीवा मूल को जीवा मास्टर माइंड को किंग पिन को जे पर्यंत न धरी से पर्यंत ए बड़ समस्या समाधान बिल्कुल हो पारिबो नहीं शक्ति निश्चित भाव में जेपर्यंत रूट को न पहुंची मास्टर माइंड को पुलिस न धरी से पर्यंत ए कफ सिरप चोरा कारबार बंद हेबो नाही एभली भाव में राज्यर विभिन्न जिला विभिन्न सहर को एभली चोरा कारबार हेउथिबो एवं युवगोष्ठी पथभ्रष्ट हेउथिबे। बहुत बहुत धन्यवाद आलोचना पाई समीर चरंगी थिले संबलपुर ब्यूरो हेड आम सहित संपर्क अधिक आलोचना करुथिले जे बेआईन कफ सिरप जबत होईछि संबलपुर रो प्राय 5100 बोतल कफ सिरप जबत होईछि एवं 20 जन गिरफ होईछंती जबत कफ सिरप रो मूल्य अनुमानिक प्राय 10 लाख टंकारु अधिक हेबो। कटक रु ए सबु कफ सिरप संबलपुर आसुथिबा बेले संबलपुर पुलिस ए सबु को जबत करिछि।